अब ये चिकित्सा क्या है, देखो सर्वाइकल रीजन का जो पेन है ना, यहाँ से हो रहा है ना, तो कैसे ये प्रॉपर हमने जो है ये साइड में आने वाला जो पेन है उसको हमने ऐसे मैनेज किया, ठीक। और साइड से निकलने वाली नर्व के लिए ये डन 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 डन। कंधे में भी आता है ना ये अग्निकम की रॉड, इस ग्रीस को ढूंढी ले दिया कहीं ना कहीं। अब आप थोड़ा सा गर्दन को घुमाइए, देखो थोड़ा सा हल्का फील हो रहा है।